हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग बहुत ज्यादा अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में आप लोगों को काफी ज्यादा मजा आने वाला है। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा, वीडियो में कितना ज्यादा मेहनत आती है। आप लोगों को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं लगता, इसलिए लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आप लोग वीडियो पूरा देखेंगे तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को काफी ज्यादा मजा आने वाला है। चलो मैं अपना वीडियो शुरू करता हूँ। मैं खाने वाला मिर्ची, अभी मैं बहुत सारी चीजें खाने वाला हूँ। अगर आप लोग वीडियो पूरा देखेंगे तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को काफी ज्यादा मजा आने वाला है।